Welcome to the class, right? What we are looking at is, welcome to the world of e-coaching, right? That's what you have to do. You need to be in e-coaching. Now, the next part that we're going to see is about highest common factor, least common multiples and their applications. Shortly, what do we say? HCF and LCM. And of course, their applications we'll be looking at in this, right? So, first, before this, you need to go through the factors and multiple concept, right, that we have just seen. And factors and multiple concept is the prerequisite for this topic before getting into the HCF and LCM. So, let's start with HCF and LCM. So, what do we know about HCF and LCM? Sirf un dono ke full forms samajhte hain pehle toh. What is HCF and LCM? Highest common factor, least common multiple. इसमें से ये दोनों चीजें हमें पता है. What is a factor? What is a multiple? ये दोनों चीजें हमें पता है. Now, if I talk about, let's take this word by word. Factors or multiple, we already know. Common, which is present, मतलब दोनों में होता है. Highest या least, maximum और minimum. तो इसको एकदम छोटे बच्चे की तरह इसको पहले सीखने का ट्राई करते हैं, ठीक है? And let's try to understand that what is highest common factor and what is least common multiple. सबसे पहले, if I take two numbers, let's say 36 and 120, ठीक है? These two numbers will be staying with us for longer period of time. 36 and 120. आपको पता है? We need to find the पहले हम HCF पे focus करते हैं. So पहले हम सारे factors ढूंढ लेते हैं. Highest common factors ढूंढने के लिए मुझे पहले factors तो पता हो, ठीक है? तो 36 के ये सारे factors हैं और 120 के ये सारे factors हैं. ठीक है, you can find it or you can see, यही factors है, मुझे पता है, ठीक है? So 1 to 36 में ये factors है, 120 के 1 to 120 में ऐसे factors है. Done. So first thing what we have done here is we have found out the factors. Now let's focus on common. How many common factors do we have? 1, 2, 3, 4, 6, then 12 and this, right? So these are the common factors, right? 18 and 36 are not here, whereas 12 is here. That's it, right? So these are the common factors that we have between 36 and 120. ठीक है? अब हम इसपे focus करते हैं. Next part. इसमें से highest कौन सा है? 12. Very simple. So 36 और 120 का HCF क्या है? HCF of 36 and 120 is 12. How? ये रहा सर. ये सारे common factors हैं और इसमें से highest है 12. 12 सबसे बड़ा है. उससे बड़ा कोई factor common नहीं है. लेकिन क्या ये तरीका है इसको ढूंढने का? नहीं. ठीक है. Of course, one of the method is this, but of course this is not viable method or practical method to find the HCF, right? हम बहुत और चीजें भी कर सकते हैं HCF find करने के लिए. ठीक है. ये आपके समझ के लिए है. What is HCF? इसी तरह से LCM of 36 and 120 करते हैं हम लोग. LCM मतलब least common multiple. सबसे पहले हमें क्या देखना होगा? सर पहले multiples तो पता चले हैं, ठीक है? So 36 के multiples are 36 का table. 1 जा 36, 2 जा 72, 3 जा 108 and so on. 120 का table, ठीक है? ये हो गए सारे multiples. इसमें से हमें ढूंढना है सर कॉमन मल्टीपल कौन से हैं? 360. आप देखें इसमें से कोई भी नंबर यहां पे नहीं है, इसमें से कोई भी नंबर यहां पे नहीं दिख रहा है फिलहाल. सबसे पहला जो नंबर हमें दोनों में दिखा वो है 360, ठीक है? हमें ढूंढना है लीस्ट कॉमन, सबसे छोटा. अब इसके बाद जो आएंगे वो तो उससे बड़े ही होंगे, सीधी बात है. So, सबसे छोटा यानी कि जो सबसे पहला नंबर कॉमन आया वो दैट इज 360. सो लीस्ट कॉमन मल्टीपल आएगा, ठीक है? लीस्ट कॉमन मल्टीपल दैट इज LCM इज 360. आई होप यू अंडरस्टूड, ठीक है? सो दीज आर टू बेसिक कॉन्सेप्ट कि एक्चुअली HCF क्या है और एक्चुअली LCM क्या है, ठीक है? उनको ढूंढने के अलग अलग तरीके हैं. वी हैव मल्टीपल मेथड्स टू फाइंड, बट देन दिस इज बेसिक कॉन्सेप्ट. आई होप यू अंडरस्टूड, राइट? वी विल गो टू द नेक्स्ट पार्ट. सो
इसको और किस तरह से हम ढूंढ सकते हैं, ठीक है। मेथड वन, सबसे पहला मेथड कौन सा है जो हम स्कूल टाइम्स में करते थे, जैसे कि कुछ ऐसा 36 एंड 120 हमारे पास है, इसका मुझे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर या लीस्ट कॉमन मल्टीपल दोनों ढूंढना है, ठीक है। तो मैं नॉर्मली कैसे करता था, आई स्टार्ट विथ 2 से डिवाइड किया सर, 1860 दोनों ही हो गए, फिर से 2 से डिवाइड किया, 930, ठीक है सर। अब 2 से डिवाइड नहीं होगा, होगा लेकिन सिर्फ एक नंबर होगा, दूसरा नहीं होगा, ठीक है। फॉर अ सर्टेन मोमेंट ऑफ टाइम अंडरस्टैंड, अगर सारे ही नंबर्स यहां पे दो दिए हैं 36 एंड 120, मान लो इसके अलावा भी एक और नंबर दिया होता x, इसके अलावा और दिया होता y, अगर सारे ही नंबर किसी एक फैक्टर से डिवाइड हो रहे हैं ना, तो हम उसे यहां रखेंगे, जैसे कि वी आर नॉट फोकसिंग ऑन x एंड y, जैसे कि 36 एंड 120 इज डिवाइडेड बाय 2 बोथ ऑफ देम, राइट। बट नाउ वी आर डिवाइडिंग बाय 2 बट नॉट 9, ओनली 30, सो आई एम पुटिंग इट आउटसाइड, अ लिटिल आउटसाइड, 9 का वैसा 15 का 15, राइट। नाउ अब नीदर ऑफ देम आर डिवाइडेड बाय 2, सो आई विल ट्राई 3, इज 3 डिवाइड्स बोथ, यस, सो आई पुट इनसाइड 3 5, अंडरस्टूड। नाउ अगेन 3 बट आउटसाइड 1 5, नाउ 5 1 1, आई होप यू अंडरस्टूड हमने क्या किया, ठीक है। जितने भी कॉमन फैक्टर्स जो इन दोनों ही नंबर्स को डिवाइड कर रहे हैं उनको थोड़ा अंदर रखा है, बाकी जो सिंगल नंबर को डिवाइड कर रहे हैं या किसी एक को छोड़ के डिवाइड कर रहे हैं उन्हें बाहर रखा है, फेयर इनफ, ठीक है। नाउ डू यू नो व्हाट वी हैव डन हियर, वी हैव फाउंड एलसीएम एंड एचसीएफ बोथ, बस इसी मेथड में, आई शो यू दिस, 2 × 2 = 4 × 3 = 12 इज योर एचसीएफ, एंड दिस 2 × 2 = 4 × 8 = 24 × 3 = 72 is your LCM. Very simple, right? Single method, you can find both. Again, sir, थोड़ा repeat कर लो. I'll repeat it. ध्यान से देखे. 36, सबसे पहले 2 से divide किया, right? It we got 18 and 60. Again, 2 से divide किया, we got 9 and 30. But now, what I'm doing is, I'm dividing it by 2. But I'm putting it outside, a little outside than this. To understand that I am dividing, I am leaving one of the numbers. Okay, 9 I am not dividing. So 15, 3 divides both 3 and 5. 3 divides only 1. 5 divides only 1. This is something that we have done. This part is your HCF. 2 × 2 = 3 × 12. And this whole is your LCM. That is 360. How simple? I think it is your refresh. It is refreshing your memory, I guess, right? Because in school times, this is the first method that we went through. This is finding HCF and LCM. Chaliye. So I hope you understand this. Let's go to the next part. What is another method to find HCF and LCM? Again, we'll take some examples. 36, 218, 29, 33. Now we already know that 36 ka prime factorization method is 2 square into 3 square. This we already know now, right? Talking about 120. 120 is 260, 230, 215, 35. So ultimately, what do we have? 120 is 2 cube, 3 power 1, 5 power 1. Done. So, ab isme se HCF LCM kaise milega? Number of factors, sum of factors, product of factors, in sab cheezon mein to ye prime factorization bahut important tha. But how do we find LCM and HCF through this? I'll show you. Theek hai? HCF ke liye kya karna hai? Padhe dekho. Take all common factors with least powers. Kya likha hai? Main practically samjha raha hu. Acha, common factors kaun se hai? Mujhe HCF dhoondna hai na. HCF equals to take all common factors. 2 hai, 3 hai. 2 है, 3 है, 5 है. Common कौन सा है? सिर्फ 2 and 3. With least powers. 2 का power 2, 2 का power 3. कम कौन सा है? 2. Into 3 का power 2, 3 का power 1. कम कौन सा है? 1. 3 power 1. 4, 3 जा 12. आ गया सर? समझ रहे हो? Right? ठीक है? चलिए. अगर इसी तरह से, if I try to find LCM, LCM में क्या लिखा है? Take all factors with highest powers. वही करके देख लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है सर. ऑल फैक्टर्स 2 3 2 3 5, सारे ही लेना है 2 3 5 विथ हाईएस्ट पावर. 2 का स्क्वायर, 2 का क्यूब, सर मैं तो क्यूब लूंगा, हाईएस्ट वो है,
थ्री स्क्वायर थ्री पावर वन, सर मैं तो स्क्वायर लूंगा, फाइव पावर वन ही हाईएस्ट है, देयर वी गो। सो प्राइम फैक्टराइजेशन इज एक्चुअली अ वाइटल मेथड फॉर मेनी फैक्ट्स टू बी फाउंड आउट, ठीक है। सो यहां पे हमने एचसीएफ और एलसीएम दोनों ही, आप देखें दोनों ही हमने प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से ढूंढा। सो दिस इज योर HCF LCM एंड हाउ टू अप्रोच HCF LCM, कैसे फाइंड कर सकते हैं हम दोनों ही वैल्यूज को, वो देखा हमने। आई होप यू अंडरस्टूड दिस, इफ यू डिडंट प्लीज रिवाइज द वीडियो एंड यू कैन गो थ्रू अगेन, राइट। लेट्स गो टू द नेक्स्ट पार्ट, इंपॉर्टेंट रिजल्ट ऑफ HCF एंड LCM। देखो सबसे पहला जो रिजल्ट है ना इंपॉर्टेंट, वो क्या है, A into B is equals to HCF and LCM. What is A and B? A and B are two numbers whose HCF and LCM we are finding. क्या कहना चाहता है ये समझते हम लोग, ठीक है। मान लो मैं एक एग्जांपल लेता हूं 24 एंड 36, ठीक है, फटाफट 24 36 का HCF LCM फाइंड कर लेता है। सर 24 इज 8 इंटू 3, दैट इज 2 पावर 3 इंटू 3 पावर 1, एंड 36 इज 9 इंटू 4, दैट इज 3 स्क्वायर एंड 2 स्क्वायर, ठीक है। तो मेरा HCF क्या आएगा, कॉमन फैक्टर्स 2 इंटू 3, लीस्ट पावर्स स्क्वायर 1, 12। सर LCM क्या आएगा, ऑल फैक्टर्स 2, 3, हाईएस्ट पावर्स 3 स्क्वायर, 8, 9 जर 72। HCF और LCM मुझे फटाफट मिल गया, आपने देखा मैंने कौन सी मेथड यूज की, आई यूज्ड प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड, ठीक है। सो HCF मुझे मिला 12, LCM मुझे मिला 72। नाउ व्हाट आई एम डूइंग इज आई एम यूजिंग दिस इक्वेशन एंड आई एम चेकिंग इट वेदर इट वर्क्स और नॉट। सो 24 और 36 का HCF LCM है 12 into 72. ये इक्वेशन क्या बोल रहा है, ए इंटू बी, यानी कि 24 इंटू 36 मस्ट बी इक्वल टू HCF इंटू LCM। HCF LCM क्या है, 12 इंटू 72, क्या हो रहा है, यू कैन चेक क्या हो रहा है, सर ऑफ कोर्स है ना, यू सी 24 इंटू 36 करो या 12 इंटू 72 करो, दोनों की ही वैल्यू आएगी 864, मतलब बोथ आर सेम, ठीक है। सो दिस इज द फर्स्ट रिजल्ट दैट वी नीड टू अंडरस्टैंड, दैट HCF एंड LCM ऑफ एनी नंबर इफ यू प्रोडक्ट और इफ यू मल्टीप्लाई देम यू विल डेफिनेटली गेट द प्रोडक्ट ऑफ दोस टू नंबर्स, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, डन। सो HCF एंड LCM ऑफ फ्रैक्शंस कब से देखे जा रहे हैं, लेकिन फ्रैक्शंस के बारे में कभी नहीं सोचा कि ऐसा अगर मैंने पूछ लिया कि 3/8 और 9/26 इन दोनों का HCF LCM क्या आएगा, है ना, बहुत कम लोगों ने इसको देखा होता है। सो लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस एंड वी विल टेक एन एग्जांपल एज वेल, ठीक है। लुक व्हाइल यू फाइंड HCF व्हाट यू नीड टू डू इज, देखो HCF ढूंढ रहे हो ना तो न्यूमेरेटर का HCF ढूंढना है और डिनोमिनेटर का LCM ढूंढना है, समझ लो। देखो HCF ढूंढना है ना तो P एंड A विच आर न्यूमरेटर्स उनका HCF, और अगर डिनोमिनेटर दैट इज Q एंड B उनका LCM, वो आपको ढूंढना है, और आप अगर इसको इसका रेशियो करेंगे आपको मिल जाएगा उसका टोटल HCF। द सेम टाइम व्हेन यू ट्राइंग टू फाइंड LCM, जब आप LCM ढूंढ रहे हो तो न्यूमरेटर का LCM ढूंढना है और डिनोमिनेटर का HCF ढूंढना है। वैसे बड़ा सिंपल है ये, याद रखना, ठीक है। अगर आप फ्रैक्शंस का LCM HCF ढूंढ रहे हो तो मान लो HCF ढूंढ रहे हो तो ऊपर HCF नीचे LCM, LCM ढूंढ रहे हो ऊपर LCM नीचे HCF, ठीक है। सर थोड़ा अच्छे से हो जाए, सर एग्जैक्टली थोड़ा अच्छे से समझने के लिए हम एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं यहां पे, दैट इज व्हाट इज HCF एंड LCM ऑफ 12/25 एंड 9/10। I know I haven't taken any single example of this, but you have formula in front of you. You try by yourself. Come on, everyone. ठीक है? Please pause the video and try by yourself. चलिए, आपने try किया होगा, ठीक है? Then, so मैं खुद try करता हूँ. HCF equal to HCF of 12 and 9. HCF of 12 and 9 and LCM of 25 and 10. ठीक है, 12 और 9 में से सबसे बड़ी कॉमन चीज क्या निकल पाएगी, सर 3 अपॉन 25 और 10 के टेबल्स में सबसे पहले कॉमन क्या आएगा, सर 50, ठीक है, LCM। तो LCM ऑफ 12 एंड 9
एंड HCF ऑफ 25 एंड 10। इस बार उल्टा, 12 और 9 के टेबल में सबसे पहले कॉमन क्या आएगा? सर मेरे हिसाब से आएगा 36, और 25 और 10 में से कॉमन क्या निकल सकता है हाईएस्ट? सर 5। सो योर आंसर्स मस्ट बी 3/50 एंड 36/5। डिड यू गेट इट? इफ यू गॉट इट, वेरी गुड बेटा। ठीक है, सो दैट्स व्हाट वी हैव टू डू, द सेम थिंग दैट आई हैव डन हियर। यू सी 3/50 एंड 36/5, दैट्स व्हाट योर आंसर इज। ऑलराइट, ठीक है। सो व्हाट वी हैव सीन इज टू इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स, दैट इज product of HCF and LCM is the same as product of those two numbers whose HCF and LCM are there, and fractions ka formula along with example. अच्छा, यहाँ पे एक छोटा सा note है, ध्यान रखना, ये वाला formula जब आप apply करते हो, either of them formula जब आप apply करते हो, तो आपको क्या ध्यान देना है कि fractions must be in their lowest form का मतलब समझते हो? ये पहले समझ लो, fractions must be in their lowest form. Lowest form का मतलब है ये formula आप इस पर apply नहीं कर सकते, 9 by 15 पे मत apply करो, 9 by 15 को मैं 3 into 3 upon 3 into 5, that is 3/5 लिख सकता हूं ना, तो 3/5 लिखने के बाद ही apply करो। I hope I am clear. ठीक है, डन। चलिए, सो दिस इज अबाउट फ्यू इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स, लेट्स गो टू द नेक्स्ट पार्ट। यू सी नाउ व्हाट वी हैव स्टार्टेड हियर इज एप्लीकेशंस ऑफ HCF एंड LCM, बट फर्स्ट वी ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट HCF एंड LCM इज एंड हाउ डू वी फाइंड इट, समटाइम्स डायरेक्टली लाइक दिस एग्जाम्पल, राइट? कैन यू कैन पॉज द वीडियो एंड ट्राई बाय योरसेल्फ। चलिए, आई होप आपने ट्राई किया होगा। Let's try this, right? What is the least number that will be divisible by 18, 20 and 54? सबसे पहले अगर इसमें ऐसा confusion हो रहा है ना, sir, कि इसमें HCF ढूंढना है या LCM? You see, this is the question or this might appear in your mind. Sir, इसमें क्या ढूंढना है? HCF या LCM, right? तो यहां आप देखें ना, least. अच्छा, कभी आपको least factor नहीं पूछेंगे। लीस्ट फैक्टर हमेशा 1 होगा। अगर आपको फैक्टर पूछते हैं ना, तो वो हमेशा हाईएस्ट पूछेंगे। अगर लीस्ट पूछा है, इसका मतलब क्या हुआ? आपको लीस्ट हमेशा मल्टीपल पूछते हैं, ठीक है? क्योंकि हाईएस्ट मल्टीपल क्या होगा? इनफाइनाइट। अंडरस्टूड? सो ये चीज ध्यान रखना, एंड यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट इज द लीस्ट नंबर दैट विल बी डिविजिबल बाई 18, 20 एंड 54। दैट मीन्स अल्टीमेटली you are asked LCM of 18, 20 and 54. Nothing else. How do we do this? Right? Sorry, we had option as well. So, मैंने तीनों को prime factorize कर दिया. 18 is 9 into 2. So, 3 square into 2. 5 into 4. 5 into 2 square. 54 into 20. 54 is 27 into 2. 3 cube into 2 power 1. हमें क्या ढूंढना है? LCM. All factors 2, 3, 5 highest powers 2 का 1, 2 का 2, 2 का 1 let's take 2 3 square 3 cube 5 power 1 this is your answer whatever it is 4 into 27 into 5 that is 20 into 27 that is 540 that's your answer did you get this good and that's what your answer is right ठीक है चलिए आई होप यू अंडरस्टूड कि क्वेश्चन पढ़ के हमें कैसे पता लगाना है कि वो कौन सा नंबर ढूंढना है हमें इज इट LCM और HCF आगे बढ़ता है ठीक है चलिए लेट्स ट्राई दिस वन व्हाट डू यू थिंक क्या आएगा आंसर फाइंड द ग्रेटेस्ट नंबर दैट विल डिवाइड 715 एंड 55 यू कैन पॉज द वीडियो एंड ट्राई बाय योरसेल्फ लेट्स ट्राई नाउ ठीक है आई होप आपका आंसर आया होगा इसमें से एक आधा ठीक है लेट्स ट्राई सो इसमें आपको क्या ढूंढना है ग्रेटेस्ट इसका मतलब पक्का आपको क्या पूछा है HCF ऑल्सो यू कैन सी विल डिवाइड 715 को डिवाइड करेगा 55 को डिवाइड करेगा ठीक है सो दिस इज व्हाट दिस इज HCF और वी आर टॉकिंग अबाउट फैक्टर्स राइट सो
इसके लिए भी हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे 55। हाँ, इसको अगर आपने अच्छे से मतलब इफ यू ट्राइड बाय 7.5 एंड 55, सो दिस इज 11 into 5, एंड दिस ऑल्सो यू कैन यू कुड हैव लाइक लेट्स से यू डिड विथ 5 1 5 2 1 5 4 and 5 3 सो इट इज 143 into 5, एंड दिस इज 11 into 13 into 5 आई गेस, एंड दिस इज 11 into 5. What we need to do is, we need to find HCF. Highest common kya aa raha hai? 11, 5, 11, 5. That is 55. Highest common factor. ठीक है? अच्छा, इसको एक और तरीके से देख सकते हैं. अगर आपको ऐसा समझ आ गया, अगर आपको ऐसा समझ आ गया कि इसका HCF ढूंढना है, यार ये तो हो ही नहीं सकता. क्यों? क्योंकि इसका जो highest factor होगा वो 55 होगा. इससे बड़ा उसका कोई factor ही नहीं है. तो common 715 कैसे आएगा? Not possible at all. Understood? ठीक है. Now, इसके बाद we can see how about 55? Is 55 a common factor? तो हमें फिर 715 का देखना होगा. 55 can be divided by 55 का तो factor है ही. 715 के लिए हमें क्या देखना पड़ेगा कि क्या वो 55 से डिवाइड होता है कि नहीं. तो 11 और 5 से तो पक्का होता है, 11 से भी पक्का होता है. सर 715 11 से पक्का डिवाइड होगा, ऐसा आपने डिवाइड किए बिना कैसे देख लिया? आई विल शो यू. 11 के लिए क्या होता है? ऑल्टरनेट नंबर्स. 7 + 5 = 12, 12 - 1 = 11. अगर ये डिफरेंस आपका 11 आया, इसका मतलब क्या हुआ? दैट दिस नंबर विल बी डिविजिबल बाय 11. सर ये एग्जैक्टली डिविजिबिलिटी रूल्स, divisibility rules that you will have to go through, right? I hope you have gone through it and then you are attending this class. If not, kindly go through it. Chaliye. So now, so definitely iska answer kya aayega? 55. Humne technically bhi dhoonda, jis tarah se hum normally karte hain, but yahan pe logically bhi bahut quickly answer aa jayega. कि सर कॉमन फैक्टर 715 नहीं हो सकता, क्योंकि 55 में 715 होएगा, होगा ही नहीं. ठीक है, अब इन दोनों में से बड़ा नंबर कौन सा है? 55. तो 55 है कि नहीं पहले वो हम चेक करते हैं, बिकॉज 11 हो सकता है, 5 हो सकता है, लेकिन अगर 55 होगा तो वही आंसर आएगा, बिकॉज इट इज हाइएस्ट एंड वी नीड टू फाइंड ग्रेटेस्ट नंबर. आई होप यू अंडरस्टूड. ठीक है, चलिए लेट्स गो टू द नेक्स्ट पार्ट. देयर, so what is the greatest number that divides 26 39 61? This is 61, right? 39 26, leaving the remainders 2 3 1 respectively. ठीक है, good question. Think by yourself, try by yourself, pause the video, give me the answer. चलिए, आपने try किया होगा. ठीक है, so यहां पे क्या लिखा है कि एक ऐसा number है that divides 26. समझना बात को, 26 को डिवाइड किया किसी नंबर ने और उस वक्त रिमाइंडर बचा 2. उसी नंबर ने जब 39 को डिवाइड किया उस वक्त भी रिमाइंडर बचा 2 और उसी नंबर ने जब 61 को डिवाइड किया उस वक्त भी रिमाइंडर बचा नहीं. आई थिंक सो दिस इज 3 एंड दिस इज 1. ठीक है, दिस इज 3 एंड दिस इज 1. इसका मतलब कह सकता हूं मैं किसी नंबर को, यहां पर ध्यान से देखें. ठीक है, बेसिक्स है ना, पहला क्वेश्चन है इसलिए ध्यान से समझा रहा हूं, ध्यान से देखें. किसी नंबर को जब 26 डिवाइड बाय x, ठीक है, कुछ क्वोशेंट आएगा, रिमाइंडर 2 बच रहा है ना. इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मैं 26 में से 200 निकाल दूं, दैट इज 24, तो 24 से ये नंबर एग्जैक्टली डिवाइड हो जाएगा. सीधी बात है ना, 24 वुड बी एग्जैक्टली डिविजिबल बाय x, क्योंकि दो रिमाइंडर बच रहा है, दो को निकाल दो. रिमाइंडर का मतलब क्या होता है? व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय रिमाइंडर? दैट इज एक्स्ट्रा. Remainder is something which is extra in that number. अगर x q से समझ नहीं आ रहा है ना, बड़े अच्छे तरीके से समझाता हूं आपको. मान लो मैं 15 को 4 से डिवाइड करता हूं, ठीक है, तो क्या आएगा? 4 3s are 12 0 3. ये पूरे ऑपरेशन का मतलब क्या है? 15 में 3 ज्यादा है. अगर वो 3 ज्यादा नहीं होते तो वो 4 से डिवाइड हो जाता. तो अगर मैं 15 में से 3 निकाल देता हूं, दैट इज 12. क्या 12 4 से? ऑफ कोर्स होगा, है ना, ऑफ कोर्स होगा, क्योंकि रिमाइंडर का मतलब ये है कि वो उसमें एक्स्ट्रा है. ठीक है, तो वही कॉन्सेप्ट अगर मैं, ठीक है, द सेम कॉन्सेप्ट इफ आई यूज ह्योर, ध्यान से देखना, ठीक है, दैट
अगर दो एक्स्ट्रा है वो निकाल दिया तो आया 24, तो 24 तो वो एग्जैक्टली डिविजिबल होगा उससे, ठीक है। उसी तरह से यहां पे 39 में से 3 निकाल दिया, 36 एग्जैक्टली डिविजिबल होगा, और 61 में से 1 निकाल दिया, 60 एग्जैक्टली डिविजिबल होगा। इसका मतलब हम एक ऐसा नंबर ढूंढ रहे हैं जो कि 24, 36 और 60 तीनों को एग्जैक्टली डिवाइड करेगा। इसका मतलब क्या हुआ? और आप देखिए, आपको पूछा क्या है, ग्रेटेस्ट नंबर, मतलब आपको क्या पूछा है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर ऑफ दीज थ्री। दिस इज लॉजिक। आपको हो सकता है कहीं पे डायरेक्ट इक्वेशन मिलेगा, वो डायरेक्ट इक्वेशन मैंने यहां भी यूज किया है, लेकिन क्यों, व्हाई वी आर यूजिंग दैट इक्वेशन, दिस इज लॉजिक, व्हाई वी आर सब्ट्रैक्टिंग इट। यू सी व्हाट वी आर डूइंग हियर इज, आपको जब ऐसा ढूंढना है ना, ग्रेटेस्ट नंबर दैट डिवाइड्स, ग्रेटेस्ट नंबर दैट डिवाइड्स एबीसी रैंडमली कोई भी नंबर, लिविंग द रिमाइंडर्स एक्स वाई जेड रैंडमली कोई भी रिमाइंडर्स, व्हाट यू हैव टू डू इज एचसीएफ ऑफ ए माइनस एक्स बी माइनस वाई एंड सी माइनस जेड। लेट्स ट्राई। सो एचसीएफ ऑफ ए माइनस एक्स 26 माइनस 2 39 माइनस 3 61 माइनस 1, इसका एचसीएफ आपको ढूंढना है। This is the HCF that you have to find. ठीक है? Done. What do you have? 24, 36, 60. HCF ढूंढेंगे तो क्या आएगा? 12. मतलब 12 एक ऐसा नंबर है, 12 एक ऐसा नंबर है जिसको जब हम इन तीनों नंबर से डिवाइड करेंगे ना, तो 2, 3, 1 रिमाइंडर आएगा, और ये सबसे बड़ा ऐसा नंबर है। I hope you understood. ठीक है? Done. चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं। यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट, ये क्यों आया वो भी हमने समझ लिया, ठीक है। दिस इज इंपॉर्टेंट इक्वेशन। लेट्स ट्राई द नेक्स्ट वन।